3 लाख टंकार कफ सिरफ जबत निशा बेपारी गिरफ बरगढ़ टाउन पुलिस 110 बोतल विन सिरेज निशा कफ सिरफ बोतल जबत करने जड़े निशा बेपारी को गिरफ कर जबत होता निशा औषधर आनुमानिक मूल्य 3 लाख टंका हेब गिरफ अभियुक्त बरडोल गाँवर अजय नायक बोली पुलिस सूचना देछि। अजय गतकाली विलंबित राति एक अपरित्यक्त स्थान में कफ सिरफ रखिथिबा बेले पुलिस कौनसी सूत्रु खबर पाई चढ़ाऊ करथिला। पुलिस जन को गिरफ करिबारे सफल होइथिबा बेले अन्य अभियुक्त माने घटनास्थल फेरार हो जाइछन्ति। व्योमकेश कर रही आम बरगढ़ प्रतिनिधि वरिष्ठ सहयोगी संपर्क में अधिक सूचना सहित व्योमकेश पूरा घटना कौन ये कौठू आसीथिला कफ सिरफ कुआडे जाइथांता? देखो तो मनोज निश्चित भाव में कहीपर बरगढ़ दिन को दिन निशा कारबार बढ़िबार लगी। निशा कफ सिरप कथा जदि कहबा निशा औषध कथा जदि कहबा एवं इंजेक्शन कथा को जदि कहबा व्यापक परिमाण रे बढ़िबार लगी। जहाँ को लेकर पुलिस पाखे कौन प्रकार सूत्र कौन सूत्र खबर पाई पुलिस तदन करथिला। बडोल पंचायत रे बडोल रो एक अपरित्यक्त स्थान रही सेठी भंगा घर रही से भितर ये कफ सिरप रखा जाइथिला एवं कफ सिरप को जबत करिछि। एवं जो कथा पुलिस जहाँ सूचना दउछि जे 100 बोतल विन सिरेज जो कफ सिरप रही ताकू जबत करिछि। जो कफ सिरप की ओडिशा रे पूरा बैन रही से कफ सिरप को जबत कराई। ए छत्तीसगढ़ अंचल रू ए कफ सिरप आसीथिला बोली जहाँ सूचना रही एवं केउठी की चालान करिवार तो नथिला किंतु जहाँ सूचना मिलथिला जे बरगढ़ सहर विभिन्न स्थान रे याकू समाने व्यवसाय करथांते एवं जहार अनुमानिक मूल्य बर्तमान 3 लाख टंका पुलिस सूचना दउछि। एवं उक्त घटना रे जने युवक को गिरफ कराई। से गिरफ युवक जने कहउचंती बडोल अंचल रो ता सहित आउ जो 3-4 जन व्यक्ति थिले युवक थिले ताकू मध्य पुलिस वर्तमान खोजा खोजी करुछि एवं निश्चित भाव में ये जन को गिरफ करके वर्तमान कोर्ट चालान कराई। मनोज बहुत बहुत धन्यवाद व्योमकेश समस्त सूचना पे।